अब ये जो गाड़ी मेरे बगल में चल रही है, उस टाइम मैंने रियलाइज़ नहीं करा कि इनका कुछ तो सेट हिला हुआ है। भाई ये थोड़ा सा जिगजैग चला रहे थे, मैंने भी इसको थोड़ा इग्नोर करा एंड आई ट्राई टू अवॉइड हिम विद गिविंग हिम पास लाइट कि भैया मुझे जाने दो। थोड़ा हॉर्न भी मारा बट मुझे लग गया था कि ही इज़ ट्राइंग टू बी अ रैश ड्राइवर, तो मैंने प्रिकॉशन लेते हुए लेफ़्ट की तरफ अपने आप को डाइवर्ट कर लिया एंड आई स्टार्टेड प्रोसीडिंग एज यूजुअल। अब क्या देखता हूँ कि ये भाई साहब लेफ़्ट की तरफ एक्सट्रीम घुसे जा रहे हैं और अभी अब यहाँ पे देखना एकदम सडन ब्रेक लगेंगे बिकॉज इनके सामने वाले ने लेफ़्ट की तरफ हाँ इंडिकेटर दे दिया। अब यहाँ पे मैंने सडन ब्रेक मार के बचा तो दिया गाड़ी को। अब देखिए पूरी गाड़ी उनकी लेफ्ट से ठुकी हुई है एंड आई वॉज सेइंग टू हिम कि भैया अपनी लेन में चलाओ, इस लेन में क्यों आ रहे हो। बात तो मैंने यहीं पर ही ख़त्म कर दी, मैं अपने रास्ते निकल गया एंड आई थॉट कि इट्स एंड ऑफ द टाइम। बट